Good morning, everyone. In our last session, we have learned about suspension colloidal solution. Okay, in this session, we will see separating the components of a mixture. So, mixture ke component kaise separate kiye jaate? Different methods for separating the components of mixture we will see in this session. Okay, so we have learned that most of the natural substances are not chemically pure. So chemically pure नहीं होते हैं. Okay, natural substances तो क्या होता है उसमें कि अलग-अलग type के उसके अंदर elements होते हैं. And that's why we are considering that they are not naturally pure. Okay, so different methods of separation are used to get individual components from a mixture. So उसके अंदर उस मिक्सचर में जितने भी कंपोनेंट्स है, सो टू सेपरेट देम वी आर यूजिंग डिफरेंट मेथड्स, ओके, दे आर कॉल्ड सेपरेशन मेथड्स. सेपरेशन मेक्स इट पॉसिबल टू स्टडी एंड यूज द इंडिविजुअल कंपोनेंट्स ऑफ अ मिक्सचर. तो सेपरेशन से क्या होता है, बाय सेपरेटिंग कंपोनेंट वी कैन स्टडी ऑन देम एंड वी कैन सी व्हाट इज द इंडिविजुअल यूज ऑफ देम. ओके, सो हेटेरोजेनियस मिक्सचर्स कैन बी सेपरेटेड इनटू देयर रिस्पेक्टिव कंस्टिट्यूएंट्स by simple physical methods like hand picking, sieving, filtration that we use in our day to day life. So heterogeneous mixture ki jiske andar component ek dusre ke sath mix up nahi ho chuke hai, that means dissolve nahi hue hai, right? So aise mixture ko hum hand picking ke, say for example, can anyone give me the example of hand picking mixture from which we can separate components? Yes, Karan, have you any idea? Yes, Leona, tell me, Leona. Leona, unmute ho jao beta aur bolo. Okay, fine. So kya hota hai uske andar? So rice and stone, very good. Wheat and tiny stone, very good. So Asmita, please don't message me privately. In everyone, you have to write beta. Okay, grains and stone particles, very good. To separate this type of mixture, we are using the method hand picking. Very good. Sieving. So the components are different in sizes. Okay. So एक बड़ी size का एक छोटी size का है तो for that we can use sieving. Okay. Next one is filtration. Very easy. आप tea filter करते हो. It is also it is a method of filtration. ओके, तो फिल्ट्रेशन में ऑलमोस्ट क्या होता है, ये पार्टिकल्स सॉल्वेंट उसके सॉल्वेंट में डिसॉल्व नहीं होते, ऐसा सॉल्यूशन है जो सॉल्यूट का, तो दैट इज वी कैन सेपरेट फ्रॉम दैट फिल्ट्रेशन मेथड. ओके, सो नाउ हाउ कैन वी ऑब्टेन कलर्ड कंपोनेंट दैट इज डाई फ्रॉम ब्लू दैट इज और ब्लैक इंक. तो आप डाई को बराबर जो आप कलर्ड कंपोनेंट फ्रॉम दैट डाई फ्रॉम ब्लू और ब्लैक इंक हो या तो ब्लू इंक हो, उसमें से आप डाई को सेपरेट कैसे कर सकते हो? सो फॉर दैट वी विल यूज इवेपोरेशन मेथड. ओके, सो बाय यूजिंग इवेपोरेशन मेथड वी कैन इजीली सेपरेट डाई एंड द सॉल्वेंट. ओके, सो फॉर दैट वी हैव टू टेक अ बीकर विच इज हाफ फिल्ड विथ वॉटर and put watch glass on the mouth of the beaker. You can see here, see, watch glass is arranged, and in this watch glass we have to take few drops of ink. Okay, now start heating. Now we should not heat direct this watch glass, direct heating nahi dena hai isko. Okay, we have to heat the beaker, and from this heat conduction the heat will go to the watch glass and the solvent will evaporate. Okay, so continue heating as the evaporation goes on and stop heating when you do not see any further change on the watch glass. Now observe carefully and record your observation. So now what you will observe, can anyone tell me kya observation aayega iska beta? Anush, bolo, pata hai aapko Anush? Okay, fine. Arshan, kya aayega beta abhi? No one have idea. Anuj, yes, bolo. Kya hoga beta? Ma'am. Yes. Ma'am, hume wo inki jagah hume sirf color ka sirf dye dikhega.
ओके तो कलर यस कलर जो है इट विल रिमेन इन द वॉश ग्लास दैट मींस डाई विल रिमेन इन द वॉश ग्लास एंड द सॉल्वेंट व्हिच इज वाटर ओके इट विल इवेपोरेट वेरी इजी सो फ्रॉम दिस वी कैन ऑब्जर्व वी फाइंड दैट इंक इज अ मिक्सचर ऑफ डाई इन वाटर तो वाटर के अंदर डाई मिक्स की है जिंक ओके दस वी कैन सेपरेट द वॉलेटाइल कंपोनेंट दैट इज सॉल्वेंट फ्रॉम इट्स नॉन वॉलेटाइल सॉल्यूट बाय द मेथड ऑफ इवेपोरेशन अब वॉलेटाइल कंपोनेंट क्या है और नॉन वॉलेटाइल कंपोनेंट क्या है तो वॉलेटाइल दैट मीन्स दैट कैन बी डिस्ट्रॉयड जो इवेपोरेट हो सकता है डिस्ट्रॉय हो सकता है इट इज वॉलेटाइल तो कौन सा वॉलेटाइल है सॉल्वेंट वॉलेटाइल कंपोनेंट है वॉटर ओके तो हमने इनके अंदर वॉटर यूज किया है सो इजिली कैन बी इवेपोरेटेड एंड नॉन वॉलेटाइल दैट मीन्स जो डाई है वो वॉलेटाइल नहीं है नॉन वॉलेटाइल है उसको आप इवेपोरेट नहीं कर सकते हो ओके सो फ्रॉम नॉन वॉलेटाइल कंपोनेंट वी कैन इवेपोरेट वॉलेटाइल कंपोनेंट बाय द मेथड ऑफ इवेपोरेशन ओके सो हाउ कैन वी सेपरेट क्रीम फ्रॉम मिल्क बराबर तो अब सेकंड एक्टिविटी है कि हम क्रीम को मिल्क में से कैसे सेपरेट कर सकते हैं तो आपकी मम्मी को सबको तो पता है इजीली बाय चर्निंग मेथड चर्न करते हैं हम चर्निंग मतलब पता है ना किसको पता है गुजराती में आप क्या बोलते हो उसको व्हाट यू आर टेलिंग चर्नर वलोणी राइट वलोणी कहिए छे जी आपणे वलोवे छे मम्मी अनादी ओके सो नाउअडेज वी गेट फुल क्रीम टोन्ड एंड डबल टोन्ड वेराइटीज ऑफ मिल्क पैक्ड इन पॉलीपैक्स और टेट्रापैक्स इन द मार्केट तो पैकेट मिल्क मिलता है फुल्ली क्रीम वाला मतलब फुल फैट वाला या तो फैट रिड्यूस करके मिलता है राइट दिस वेराइटीज ऑफ मिल्क कंटेन डिफरेंट अमाउंट ऑफ फैट तो ये अलग अलग जो है फैट फ्री मिल्क या तो फुल्ली फैट मिल्क उसमें डिफरेंट अमाउंट ऑफ फैट प्रेजेंट होती है सो नाउ वी विल परफॉर्म वन एक्टिविटी हियर टेक सम फुल मिल्क फुल क्रीम मिल्क इन अ टेस्ट ट्यूब Now centrifuge it by using a centrifuging machine for 2 minutes. So 2 minutes also centrifuge karna hai. If centrifuging machine is not available, then we can use churner, milk churner, aur usko churn karna hai. Barabar. So now if you have a milk dairy nearby, so you can visit there. Karwan, off your mic, beta. Karwan, mute ho jao, beta. Okay, fine. So you can visit that and you can observe how they are separating cream from milk. Okay. So now sometimes the solid particles in a liquid are very small and pass through a filter paper. Abhi aap milk ko filter karoge. So you cannot separate that cream from the milk because uske particles bahut hi small hai beta. To usse kya hoga ki you cannot filter the cream from the milk. For such particles, the filtration technique cannot be used for separation. So, इसके लिए हम filtration technique use नहीं कर सकते. Okay? Such mixtures are separated by centrifugation. तो उसको हम centrifuge करना पड़ता है. Okay? उसको the principle most important बेटा. All please everyone. Okay? Concentrate here. Narvan, please mute your mic, beta. Yes. ओके मोस्ट इंपॉर्टेंट बेटा सब याद रखना द प्रिंसिपल इज दैट द डेंसर पार्टिकल्स आर फोर्स्ड टू द बॉटम एंड द लाइटर पार्टिकल्स स्टे एट द टॉप बैंड स्पॉन रैपिडली तो क्या होगा उससे कि जब आप चर्न करोगे रैपिडली उसको स्पिनिंग करोगे जब सेंट्रीफ्यूज होगा उसमें स्पिनिंग होता है राइट उसको घुमाते हैं हम तो दैट ड्यूरिंग द स्पिनिंग दैट इज स्पॉन आप रैपिडली करोगे उसके अंदर तो द डेंसर पार्टिकल विल सेटल इट एट बॉटम जो डेंस पार्टिकल है हैवी पार्टिकल्स नीचे हो जाएंगे बराबर एंड लाइटर पार्टिकल्स विल स्टे ऑन द टॉप तो जब भी आप चर्न करते हो दूध को तो उसको उसमें क्या हो गया क्रीम है जो धीरे धीरे ऊपर आ रही है उसके लाइटर पार्टिकल ऊपर आ जाएंगे और मिलकर डेंस पार्टिकल नीचे हो जाएंगे तो इजिली यू कैन सेपरेट क्रीम फ्रॉम द मिल्क Understood everyone? Any problem here? So this is the principle behind centrifugation. Centrifuge ka main principle kya hai? Kyun centrifuge kiya jata hai? So this is the principle. Understood? Now application. So it is used in diagnostic laboratories for blood and urine test. So blood urine test jab karte to centrifuge karte usko. To usse jo germs hai wo upar aa jate hai. Jo bhi disease causing जो भी ऑर्गेनिज्म है दे आर लाइटर तो ऊपर आ जाते हैं तो इजीली उसको निकाल के फिर हम उसको डायग्नोसिस कर सकते हैं ओके सो यूज्ड इन
डेरीज एंड होम टू सेपरेट बटर फ्रॉम क्रीम. तो जब भी घी बनाते हैं मम्मी आप देखते हो वो उसको क्या करते हैं, चर्न करते हैं. तो फॉर दैट दे आर यूजिंग दिस मेथड. नाउ यूज्ड इन वॉशिंग मशीन्स टू स्क्वीज आउट वाटर फ्रॉम वेट क्लोथ्स. तो वो तो आपने देखा है बराबर, वेरी इजी यूज. सेंट्रीफ्यूज होता है, एकदम रैपिडली घूमता है, स्पिनिंग होता है. तो उसमें से क्या होता है बेटा कि स्नीज करता है उसको, स्क्वीज करता है उसको. तो स्क्वीजिंग से क्या होता है बेटा कि वो कपड़े में से पानी निकल जाता है, राइट, स्क्वीजिंग से. सो दैट वे ऑल्सो वी कैन सेपरेट कॉम्पोनेंट्स. अंडरस्टूड स्टिल हियर बेटा? एनी वन हैव एनी प्रॉब्लम? यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम है सेंट्रीफ्यूज में? नो मैम. ओके ओके फाइन फाइन. चलो सो नाउ नेक्स्ट, हाउ कैन बी सेपरेट अ मिक्सचर ऑफ टू इमिसिबल लिक्विड्स? दो इमिसिबल लिक्विड जो एक दूसरे में मिसिबल नहीं है, एक दूसरे में मिक्स नहीं हो जाते हैं. पवन ऑफ योर माइक. बराबर, इमिसिबल लिक्विड्स, तो उसको सेपरेट कैसे करते हैं? चलो दो इमिसिबल लिक्विड का एग्जाम्पल जल्दी जल्दी मुझे दे दो फटाफट. ऑयल एंड वॉटर. ऑयल एंड वॉटर बेटा माही प्लीज डोंट अनम्यूट. ऑयल एंड वॉटर राइट इन योर चैट बॉक्स. चैट बॉक्स में लिखो जिसको भी आंसर देना है. बराबर, चलो वेरी गुड. ऑयल एंड वॉटर, केरोसिन एंड वॉटर, वेरी गुड. फाइन फाइन. सो हियर वन एक्टिविटी इज गिवन, लेट अस ट्राई टू सेपरेट केरोसिन ऑयल फ्रॉम वॉटर यूजिंग अ सेपरेटिंग फनेल. ओके, इन फिगर 2.6 यू कैन सी द सेपरेटिंग फनेल. ऐसी होती है, यहाँ पर एक स्टॉप कॉर्क होता है. बराबर, जो ओपन करते हो तो नीचे का लेयर नीचे आएगा, फिर आप ऑफ कर दोगे तो दोनों लेयर अलग हो जाएंगे, राइट. सो इट इज अ सेपरेटिंग फनेल. Now pour a mixture of kerosene oil and water in the separating funnel. Let it stand undisturbed for some time so that separate layers of oil and water are formed. तो उसको undisturbed थोड़ी देर रहने दो, तो दो layer अलग बन जाएगी. You can see in the figure, right? Kerosene और water का layer अलग बना हुआ है. Open the stopcock of the separating funnel and pour out the lower layer of water carefully. तो नीचे का जो water layer है हमको separate कर देना है. ओके, नाउ क्लोज द स्टॉप कॉक ऑफ अ सेपरेटिंग फनल एज द ऑयल रीचेस द स्टॉप कॉक. तो जैसे ही वॉटर निकल जाता है, ऑयल का लेयर आता है नीचे, आप स्टॉप कर दो. तो इजीली यू कैन सेपरेट बोथ केरोसिन ऑयल एज वेल एज वॉटर इजीली, राइट. अंडरस्टूड? किसी को प्रॉब्लम है इसमें सेपरेटिंग फनल? सेम वे आप वॉटर और ऑयल का करोगे तो ऑयल का लेयर ऊपर रहेगा, वॉटर का नीचे. कॉर्क ऑन करो तो इजीली उसमें से आप वॉटर सेपरेट कर पाओगे और ऑयल ऊपर रह जाएगा, राइट. इट इज अ सेपरेटिंग फनल. बराबर, सो अंडरस्टूड एवरीवन? यहां तक किसी को प्रॉब्लम है बेटा? तो थ्री मेथड्स वी हैव वेंट थ्रू. फर्स्ट वन इज इवेपोरेशन, वेरी गुड. सेकंड वन वाज सेंट्रीफ्यूज एंड थर्ड वन यस क्या है? Yes, बराबर, इमिसिबल लिक्विड का सेपरेशन बाय यूजिंग सेपरेटिंग फनल. वेरी गुड. ओके, यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम नहीं है ना बेटा? ओके, सो इसका एप्लीकेशन कहाँ पर यूज होता है? बेटा प्लीज आप अनम्यूट मत होइए, यू कैन राइट इन योर चैट बॉक्स. ओके, माइक ऑन मत कीजिए. ओके, और एप्लीकेशन कहाँ यूज होता है ये? तो टू सेपरेट मिक्सचर ऑफ ऑयल एंड वॉटर. बराबर, सेकंड वन इन द एक्सक्रीशन ऑफ आयरन फ्रॉम इट्स पोर. The lighter slag is removed from the top by this method to leave the molten iron at the bottom in the furnace. तो क्या होता है बेटा इसके अंदर के जो lighter slag है वो निकल जाता है, molten iron मतलब पिघला हुआ जो iron है वो रह जाएगा furnace में, right? तो iron को उसके ore में से अलग करने के लिए भी ये separating funnel वाली method use करते हैं. बराबर, और ऑयल और वाटर को सेपरेट करने के लिए भी यही यूज करता है. उसका प्रिंसिपल क्या है? तो द प्रिंसिपल इज दैट इमिसिबल लिक्विड्स सेपरेट आउट इन लेयर्स. ओके, डिपेंडिंग ऑन द डेंसिटीज. तो जो ज्यादा डेंसिटी वाला होगा वो नीचे रहेगा, लो डेंसिटी वाला ऊपर रहेगा. तो इजिली यू कैन सेपरेट बोथ ऑफ देम. ओके, इमिसिबल लिक्विड जो एक दूसरे में मिक्सअप नहीं हो रहे हैं, ऐसे लिक्विड को इस मेथड से हम वो दो लेयर बनाते हैं, तो इस मेथड से हम उसको सेपरेट कर सकते हैं. Understood everyone? I think in 7th standard आप ये सब सीखे हुए हो. बहुत ही easy method है ये तो. बराबर, next, how can we separate a mixture of salt and camphor? Salt and camphor, salt बराबर, it is also solid, camphor is also in solid form. बराबर, तो ये आप कैसे कर सकते हो? बराबर, तो for that which method? बोलो कौन बोलेगा? हम first, I think first chapter में आ गया हमारा. वेरी गुड परी, सब्लिमेशन. क्रीना वेरी गुड, सब्लिमेशन मेथड.
Okay. So in Pragati, Kesha, very good. You are giving Leona right answer. Sublimation. So we have learned in chapter 1 that camphor changes directly from solid to gaseous state. Barabar, it is a sublimation method. So to separate such mixtures that contain a sublimate volatile component from a non-volatile, non-sublimable impurity. So non-sublimable kaun hai? Salt. Sublimable kaun hai? Camphor. Right? So wo kya hoga? Camphor sublimate ho jayega or easily you can separate them. So component from a non-sublimable impurity. The sublimation process is used. So sublimation process kahan use hoti hai? Contain a sublimate volatile component. Barabar, jisme ek volatile component hai, jisko jo ki sublimable hai, barabar, jo sublimate ho sakta hai, aur dusra component hai, wo kya hai? Non-volatile, jo sublimate nahi ho sakta hai. Barabar, jo sublimable nahi hai. So salt is non-sublimable, while camphor is sublimable, so easily it will be sublimate. Understood? So here for this, one activity is given. So in this process, you can see, in the this china dish, mixture of camphor and salt is given. Okay, when you heat it, so after heating, kya hoga beta? Camphor will directly converted into gaseous form. So yahan par cool down hoge, aapko solid camphor milega, and in china dish, what will be left? Salt will be left in china dish. Understood? So separation of camphor and salt by sublimation method. Aur pehle yaad rakhna, yahan par cotton plug lagana hai, barabar, cotton lagana hai, otherwise gaseous form hai, to easily evaporate ho jayega, barabar, wahan se nikal jayega. Fine. So, chalo, charo char method mein aapko pata chal gaya beta, sublimation mein bhi pata chala, koi problem nahi hai na? Okay, fine. Now, next method is the dye in black ink a single color? Bolo. Black ink mein jo dye rehti hai, wo single color ki hai. Chalo, dekhte hai. Barabar? Chalo. Take a thin strip of filter paper. आपको एक पतला सा filter paper लेना है. Draw a line on it using a pencil. बराबर? You have to draw a line here. See, you can see. देखो, यहाँ पर line एक draw की है filter paper के ऊपर. बराबर? Approximately 3 cm above the lower edge. तो नीचे से थोड़ा 3 cm ऊपर. आपको ये line draw करनी है. Okay? With pencil. Put a small drop of ink. बराबर? तो जो वाटर में सॉल्यूबल है इंक, बराबर, दैट इज फ्रॉम अ स्केच पेन और फाउंटेन पेन की इंक आप ले सकते हो, तो उसका एक ड्रॉप रखना है, स्केच पेन का भी एक ड्रॉप कर सकते हो आप वहां पर, बराबर. लेट इट ड्राई. नाउ लोअर द फिल्टर पेपर इनटू अ जार और ग्लास और बीकर, टेस्ट ट्यूब, किसी में भी आप रख सकते हो कंटेनिंग वाटर, सो दैट द ड्रॉप ऑफ इंक ऑन द पेपर इज जस्ट अबव द वाटर लेवल. तो इन सेकंड फिगर यू कैन सी, देखो आपको, आप देखो तो क्या है, ग्लास का एक बीकर लिया है, उसके अंदर you can see the filter paper they have put, but कैसे रखा है बेटा, नीचे water भरा हुआ है, water से थोड़ा ही ऊपर level रहना चाहिए वो filter paper का जो आपने ink रखा है उसका, right? बराबर, just above, थोड़ा ही ऊपर, बराबर, and leave it undisturbed. अब आप कुछ भी उसको हिलाए बिना रखो. Watch carefully as the water rises up on the filter paper, record your observation. तो water तो rise होगा उसमें, understood Leona, what's the problem बेटा? लियोना, एनी प्रॉब्लम बेटा? मैम, यस मैम. हाँ बेटा बोलो. मैम, जब वाटर लेवल है वो राइजेस होगा, तो वो जो इंक है वो भी अंदर होगी? अभी वो ही आ रहा है, देखो अभी वही आ रहा है, बराबर. तो एज द वाटर राइजेस अप ऑन द फिल्टर पेपर, नाउ रिकॉर्ड योर ऑब्जर्वेशन. तो क्या आप रिकॉर्ड करोगे उसमें अंदर, क्या ऑब्जर्वेशन होगा? So the ink that we use has water as the solvent and the dye is soluble. Madam. हाँ बेटा बोल. Chapter one चलाए दी दो. बेटा, you can ask me later. Okay, you can call me and you can ask me. Chapter one कब का finish हो गया है? Chapter two चल रहा है अभी. Video मुकली दे जो. मुकी दी दा छे. I have already put it in your group. Okay, already I have put. Okay, the ink that we use has water as the solvent. बराबर, तो जे ink आपने use करी छे, इन अंदर सू छे बेटा, solvent as a water, we have, as a solvent, we have used water. Water है ना उसका solvent, and the dye is soluble in it. तो उसका solute कौन सा है? That dye, जो अपने water में dissolve की. बराबर,
एज द वॉटर राइजेस ऑन द फिल्टर पेपर इट टेक्स अलॉन्ग विथ इट द डाई पार्टिकल्स. तो वॉटर जैसे राइज होगा फिल्टर पेपर में वो डाई के पार्टिकल्स को भी ले जाएगा आगे. अंडरस्टूड नाउ. यूजुअली अ डाई इज अ मिक्सचर ऑफ टू और मोर कलर्स. तो डाई में दो या तो ज्यादा कलर होते हैं. द कलर्ड कॉम्पोनेंट दैट इज मोर सोल्यूबल इन वॉटर राइजेस फास्टर एंड इन दिस वे द कलर्स गेट सेपरेटेड. तो कैसे कलर सेपरेट होंगे बेटा? तो उस डाई में तो एक या दो या ज्यादा कलर यूज हुए तो जो कलर वॉटर में ज्यादा सॉल्यूबल होगा, जल्दी सॉल्यूबल होगा, वो वॉटर के साथ जल्दी स्पीड में आगे जाएगा, बराबर फास्टर जाएगा. जो धीरे धीरे सॉल्यूबल होता है वो कलर धीरे धीरे जाएगा. अंडरस्टूड एवरीवन? नाउ कैसे आप एक से ज्यादा कलर है डाई में तो उसको कैसे सेपरेट कर सकते हो? अंडरस्टूड एवरीवन? वंस अगेन वी हैव टू टेक अ फिल्टर पेपर विथ पेंसिल. वी हैव टू मेक वन लाइन, ओके, 3 सेंटीमीटर अबव द एज ऑफ द फिल्टर पेपर. नाउ पुट दिस वन ड्रॉप ऑफ दैट इंक ऑन द फिल्टर दैट लाइन, बराबर उसके पे आप एक ड्रॉप रखना है. नाउ पुट दिस फिल्टर पेपर इन द बीकर, ग्लास बीकर, ओके. इन द ग्लास बीकर ऑलरेडी यू हैव टू पोर सम वॉटर. तो वॉटर लेवल कहाँ तक का होना चाहिए? एग्जैक्टली जो आपने ड्रॉप लिया है इंक का उससे थोड़ा ही नीचे वॉटर का लेवल होना चाहिए. फिल्टर पेपर के अंदर वॉटर राइज होगा बेटा, फिल्टर पेपर सोक करेगा वॉटर को, तो द लेवल विल बी कम अप. ओके, अभी वो वॉटर उस डाई जो आपने इंक रखा है उसमें से पास होगा, तो ऑलरेडी उस डाई में क्या है, उस इंक में क्या है, बहुत सारी डाइज है, बराबर. मे बी इट विल बी मोर देन वन कलर डाई. तो जो कलर ज्यादा सॉल्यूबल है वॉटर में, बराबर, तो इजिली फास्टर इट विल ग्रो राइजन अप विथ वॉटर, वो राइज अप होगा वॉटर के साथ, राइट. एंड जो कलर सॉल्यूबल कम है वो धीरे धीरे ऊपर जाएगा. अंडरस्टूड? सो दैट वे यू कैन सेपरेट डिफरेंट कलर्स ऑफ डाई. अंडरस्टूड एवरीवन? नाउ अभी बेटा सबको पता चला कि फिर से रिपीट करूं मैं? ठीक है. हाँ बेटा बोल गया अरविंद. सोच बेटा तू वारंवार केम तू माइक ऑन करो छो? મેડમ હું છે ને 2-3 દિવસ પહેલા જ ફોન લાવ્યો છું એટલે છે ને ચેપ્ટર 1 ના વિડિયો મિસ કર બેટા. વી વિલ ડિસ્કસ ઇટ આફ્ટરવર્ડ્સ, ઓકે. ફર્સ્ટ લેટ મી ફિનિશ ધીસ સેશન, ધેન આફ્ટરવર્ડ આઈ વિલ ગિવ યુ ધ સોલ્યુશન, ઓકે? યસ, ઓકે. સો અભી આપકો પતા ચલા બેટા ઇસમે સેપરેશન કૈસે હુઆ હૈ ડાઈ કે કલર્સ કા. If there is more than one color, how you can separate? Understood everyone? Yes or no? Okay. Yeah. Okay. Any problem? Okay. किसी को फिर से explanation करना हो तो मैं कर देती हूँ. किसी को नहीं पता चला बेटा तो? Okay. Fine. Good. Okay. This process of separation of components of a mixture is known as chromatography. Okay, so इस process को हम क्या कहते हैं? ऐसे separation करने वाली process को chromatography. Okay, chroma in Greek means color. Chromatography means color को आप कैसे अलग करते हो? तो chroma means color. This technique was first used for separation of colors. तो ये technique सबसे पहले colors को separate करने के लिए use हुई थी. So this name was given. So chromatography is the technique used for separation of those solutes that dissolve in the same solvent. तो solvent के अंदर जो solute dissolve हो जाते हैं, बराबर same solvent में उसको separate करने के लिए हम इस technique को use करते हैं. Very easy. Understood? Okay. Now with the advancement in technology, newer techniques of chromatography have been developed. कि जेम नवी technique बनती गई बेटा तो chromatography नहीं બીજી અનેક બધી બહુ જ ટેકનિક્સ નવી નવી ડેવલપ થવા લાગી. ઓકે, યુ વિલ સ્ટડી અબાઉટ ક્રોમેટોગ્રાફી ઇન હાયર ક્લાસીસ. તમે 11 12 માં જશો ને ત્યારે આ બધું આવશે. ઓકે, નાઉ એપ્લિકેશન, હાઉ યુ કેન યુઝ, ઓકે, વેર યુ કેન યુઝ ધીસ ટેકનિક્સ. તો ટુ સેપરેટ કલર્સ ઇન અ ડાઈ, તો ડાઈના કલર સેપરેટ કરવા માટે યુ કેન યુઝ ધીસ ટેકનિક. પિગમેન્ટ્સ ફ્રોમ નેચરલ કલર્સ, બરાબર, તો નેચરલ કલર મેં સે પિગમેન્ટ ઉસકે સેપરેટ કરને કે લિયે વિચ પિગમેન્ટ મેઇનલી, કોણ સા હોતા હૈ ગ્રીન કલર પિગમેન્ટ? ગ્રીન કલર પિગમેન્ટ કોણ સા હોતા હૈ? એક તો ચલો લીવ્સ મેં કોણ સા હોતા હૈ?
क्लोरोफिल, वेरी गुड, बराबर। चलो ड्रग्स फ्रॉम ब्लड, तो ब्लड में से, ब्लड में जो ड्रग्स है उसको भी सेपरेट करने के लिए वी कैन यूज दिस टेक्निक। ओके, तो क्लियर टिल हियर बेटा? एनी प्रॉब्लम यहां तक कोई भी? आई होप यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, राइट? चलो नेक्स्ट टेक्निक वी विल सी। ओके, हाउ कैन वी सेपरेट अ मिक्सचर ऑफ टू मिसिबल लिक्विड? पहले हमने इमिसिबल को देखा, जो एक दूसरे में मिक्स नहीं हो रहे हैं, ऑयल एंड वॉटर, इमिसिबल लिक्विड्स। नाउ इन दिस टेक्निक वी विल सी द सेपरेशन ऑफ मिसिबल लिक्विड्स, बराबर, जो एक दूसरे में मिक्सअप हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल एसीटोन एंड वॉटर एक दूसरे में मिक्स हो गए हैं, बराबर, तो हाउ वी कैन सेपरेट देम? ओके, सो फ्रॉम डिस्टिलेशन मेथड वी कैन सेपरेट देम। तो देखते हैं डिस्टिलेशन क्या है। सो लेट अस ट्राई टू सेपरेट एसीटोन एंड वॉटर फ्रॉम दिस मिक्सचर, देयर मिक्सचर। टेक द मिक्सचर इन अ डिस्टिलेशन फ्लास्क। तो हियर यू कैन सी द डिस्टिलेशन फ्लास्क। देखो ये दिखता है आपको राउंड, नीचे बॉटम राउंड है उसकी, ये फ्लास्क, इट इज कॉल्ड डिस्टिलेशन फ्लास्क। ओके, नाउ टेक द मिक्सचर इन अ डिस्टिलेशन फ्लास्क, देन फिट इट विथ अ थर्मोमीटर। यहाँ पर एक थर्मोमीटर लगा दिया है, सो बाय द यूजिंग, बाय यूजिंग द थर्मोमीटर यू कैन दैट मेजर द टेम्परेचर। ओके, अरेंज द एपरेटस एज शोन इन द फिगर। अभी पूरा एपरेटस, पूरा सब आपको इंस्ट्रूमेंट ऐसे अरेंज करना है। तो यू कैन सी ये जो फ्लास्क है बेटा, उसके बाजू में आप देख लो यहाँ पर, बराबर, कंडेंसर लगाया। कंडेंसर का काम क्या है? कूल करने का, बट तो कंडेंसर लगाया हुआ है बेटा यहाँ पर। ओके, सो देन क्या होगा, यहां से जो वेपर बनेगी वो कूल डाउन होगी, यहाँ पर कूल डाउन होके लिक्विड में कन्वर्ट होगी और यहाँ पर कंडेंस होके जमा हो जाएगी, बराबर। लेट सी नाउ, हीट द मिक्सचर स्लोली। तो यहाँ पर एसीटोन एंड वॉटर का मिक्सचर लिया है सी, और इसको हीट करते हैं हम, बराबर। देन कीपिंग अ क्लोज वॉच एट द थर्मोमीटर। तो थर्मोमीटर पर आपको देखना है टेम्परेचर भी, बराबर। द एसीटोन वेपोराइज, तो वह वेपोराइज हो जाएगा, बराबर, क्योंकि उसका बॉइलिंग पॉइंट लो है, राइट, तो वो वेपराइज इजीली हो जाएगा। कंडेंसेस, वो कूल डाउन होगा इन द कंडेंसर एंड कैन बी कलेक्टेड फ्रॉम द कंडेंसर आउटलेट। चलो कंडेंसर आउटलेट कौन सा, ये बीकर जो रखा है आपने वो। तो चलो यहां से क्या होगा, वंस अगेन आपने हीट किया एसीटोन एंड वॉटर को, तो जैसे ही एसीटोन का बॉइलिंग पॉइंट आएगा वो क्या होगा, यस, वेपोराइज होगा, वेरी गुड। वेपोराइज होके क्या होगा, यहां से ऊपर जाएगा, कूल डाउन होगा, बराबर, यहां जाके कूल डाउन होगा, एसीटोन यहाँ पर कलेक्ट होगा। तो अभी बीकर में क्या बाकी रह जाएगा, एसीटोन यहाँ पर कलेक्ट हो गया, बीकर में क्या रह गया, व्हाट विल बी लेफ्ट इन बीकर, वेरी इजी, वेरी गुड आयुषी, वॉटर, प्रगति, वेरी गुड केशा, वॉटर रह जाएगा। सो वेरी इजी मेथड, वंस अगेन एसीटोन और वॉटर का मिक्सचर हीट करो, एसीटोन क्या होगा उसमें से स्लोली वेपराइज, वेरी गुड, वेपराइज होके कंडेंस होके आपको बीकर में सेपरेट होके मिल जाएगा, ठंडा होके, और इन दिस बीकर जो आपने मिक्सर लिया था उसमें सिर्फ वॉटर रह जाएगा। अंडरस्टूड? बोलो कोई प्रॉब्लम है यहाँ तक? सो वॉटर इज लेफ्ट बिहाइंड द डिस्टिलेशन फ्लास्क, वेरी इजी मेथड। ओके, सो दिस मेथड इज कॉल्ड डिस्टिलेशन, इसको डिस्टिलेशन बोलते हैं। इट इज यूज फॉर द सेपरेशन ऑफ कंपोनेंट्स ऑफ ए मिक्सचर कंटेनिंग टू मिसिबल लिक्विड्स। तो दो मिसिबल लिक्विड है, दैट मीन्स दोनों एक दूसरे में मिक्सअप हो चुके हैं, ऐसे लिक्विड को सेपरेट करने के लिए इस मेथड को यूज किया जाता है। दैट बॉइल विदाउट डिकम्पोजिशन एंड हैव सफिशियंट डिफरेंस इन देयर बॉइलिंग पॉइंट। तो वो दोनों के बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंट होने चाहिए। अगर दोनों के बॉइलिंग पॉइंट सेम है तो क्या होगा बेटा, दोनों ही इवेपोरेट हो जाएंगे साथ में, तो यू कैन नॉट सेपरेट देम। सो फॉर दिस मेथड द बॉइलिंग पॉइंट शुड बी डिफरेंट। ओके, टू सेपरेट अ मिक्सचर ऑफ टू और मोर मिसिबल लिक्विड्स फॉर विच द डिफरेंस इन बॉइलिंग पॉइंट्स इज लेस देन 25 केल्विन, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन प्रोसेस इज यूज्ड। फॉर एग्जाम्पल फॉर द सेपरेशन ऑफ डिफरेंट गैसेस फ्रॉम एयर, डिफरेंट फैक्शंस फ्रॉम पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स एक्सेट्रा, बराबर। तो गैसेस दो है, अगर उसके उसमें उसको आपको 25 केल्विन से कम टेम्परेचर में उसका बॉइलिंग पॉइंट है, तो यू कैन नॉट सेपरेट देम बाय यूजिंग डिस्टिलेशन मेथड। सो फॉर दैट वी हैव टू यूज फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड। ओके, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को भी हम फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन मेथड से अलग कर सकते हैं, राइट।
The apparatus is similar to that of simple filter distillation, except that a fractionating column, okay, fractionating column होती है उसमें is fitted in between the distillation flask and the condenser. देखो यहाँ पर दिखाई है. Same है पूरा apparatus. सिर्फ यहाँ पर देखो आप, दिखते आपको fractional column यहाँ पर, वही एक extra है. Otherwise all are same. बराबर, everything is same. A simple fractionating column is a tube packed with glass beads. Glass से ऐसे बनी हुई ट्यूब होती है, glass beads से, बराबर, वो फिट यहाँ करते हैं. The beads provide surface for the vapors to cool. तो उससे क्या होता है कि जो वेपर बन के ऊपर जाता है उसको कूल डाउन करने में ये यूज होता है, बराबर, एंड कंडेंस रैपिडली, उसको जल्दी से ठंडा करता है. ठंडा होते ही यहाँ पर सेपरेट हो जाएगा. देखो यहाँ पर है कंडेंसर, तो सेपरेट होके इस बीकर में आपको मिलेगा. ओके, सो इट इज अ फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन. बोलो यहां तक पता चला है बेटा आपको? वंस अगेन, जो मिसिबल लिक्विड है बॉइलिंग पॉइंट सेम नहीं है, बराबर, अलग अलग है, उसको आप डिस्टिलेशन से अलग कर सकते हो. अभी 25 केल्विन से लेस वाले है जो भी बॉइलिंग पॉइंट, उसको कैसे करोगे? तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से, उसमें जस्ट ये एपरेटस को एड करना है, बराबर, फ्रैक्शनेटिंग कॉलम को एड करना है, तो उसमें से ठंडा होके डायरेक्ट उस बीकर में आ जाएगा वो. अंडरस्टूड एवरीवन? चलो यहां तक किसी को प्रॉब्लम है बेटा? सिया, क्या प्रॉब्लम है बेटा? सिया, व्हाट्स योर प्रॉब्लम? ओ मैम, नथिंग. ओके, फाइन. ओके, तो यहां तक आपको फिर से एक बार पढ़ना है बेटा. कोई भी प्रॉब्लम हो यू कैन आस्क मी. नाउ टुमारो वी विल स्टार्ट topic how that means day after tomorrow we will start the topic how can we obtain different gases from air. Barabar, so please read karke rakhna beta ye sab. Okay, so till then have a nice day, God bless you, stay safe, stay home beta.